ये देख सकते हैं हमारे घर में कौन सा चिड़ै दी है अंडा। वो क्या नाम है उसका? नहीं, फुरगुद्दी है। कहाँ है? छोटी सी रहती है वो फुरगुद्दी है ना। ये देखो खिड़की में दी है। ये खिड़की में अंडा दी है। शुरुआत से अपना घर बनाई है। शुरुआत से बनाओ या का पूरा डलू। ये अंडा दिखाने दो भाई। ये घंटा का पूरा डलू। नहीं यार रुको। बस ये रुको, जो देखने दो, तुम चुप रहो। अंडा तो देखने दो हमें। कहाँ ये गाइस हम लोग के अंडा है। हाँ तो